من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدني علما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين سونا آمینہ دلال بڑا
साहिब जमाल कौन मिले ओ दिनाल। सोना आमीना दलाल बड़ा साहिब जमाल कौन मिले ओ दिनाल। ओदा हुस्नो जमाल बे मिसल बे मिसाल कौन मिले ओ दिनाल। सोना आमीना दलाल बड़ा साहिब जमाल कौन मिले ओ दिनाल। उस दे जमाल वांगो किसे दा जमाल नहीं, उस बेमिसाल दी कोई मिलदी मिसाल नहीं। उस दे जमाल वांगो किसे दा जमाल नहीं, उस बेमिसाल दी कोई मिलदी मिसाल नहीं। ओदी उंगली दे ओडे चन होया टोटे टोटे, ओदी उंगली दे ओडे चन होया टोटे टोटे कौन मिले ओ दिनाल। सोना आमीना दलाल बड़ा साहिब जमाल कौन मिले ओ दिनाल। फौजो फला दिया सद सद सदाई देवे, पत्थर जमाना मारे सोहना दुआई देवे। फौजो फला दिया सद सद सदाई देवे, पत्थर जमाना मारे सोहना दुआई देवे। ओ करीमुल मिजाज करे दिला उते राज, ओ करीमुल मिजाज करे दिला उते राज कौन मिले ओ दिनाल। सोना आमीना दलाल बड़ा साहिब कमाल कौन मिले ओ दिनाल। सजदे करेंदा आया रब नू मनेंदा आया, सजदे करेंदा आया रब नू मनेंदा आया, उम्मत लई सोहना मिन्नता करेंदा आया। एते करम कमावी एते करम कमावी मेरी उम्मत बचावी कौन मिले ओ दिनाल। सोना आमीना दलाल बड़ा साहिब जमाल कौन मिले ओ दिना। हर किस्म दी हमदो सना अजमत की बरियाई बड़ाई वहदाई यकताई उस अल्लाह वहदहु ला शरीक दी जाते बाबरकत वास्ते जिस खालिको मालिक ने साढ़े उपर तरह तरह दे बेशुमार इहसानात और इनामात फरमाए ने, और जिस परवरदिगार ने इस गए गुजरे दौर दे अंदर सानू अव्वल वक्त अंदर अपने घर दी हाजिरी नसीब फरमाई। मेरे अल्लाह मालिक अगे दिली दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन साड़ी आई दी हाजिरी अपनी बारगाह अंदर कबूलो मंजूर फरमा के साडे वास्ते जरिया नजात बनाए। और अल्लाह मालिक अगे भी दुआ है कि मौला करीम जिन्हें लोगों नू तेरे घर दी हाजिरी नसीब नहीं होंदी उन्हें लोगों नू भी अव्वल वक्त अंदर अपने घर दी हाजिरी नसीब फरमा। उसकी मुख्तसर हमदो सना तो बाद बेशुमार लातादाद दुरूदो सलाम आकाए दो जहां ताजदार अंबिया जगां दे पीर शीमा दे वीर आमीना दे लाल साहिबे शरफो कमाल पैकरे हुस्नो जमाल
احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات بابرکات واسطے۔ میرے عزیز دوستو، بزرگو، نوجوان ساتھیو، عزت مآب، پردہ نشین، میری اسلامی اور روحانی ماور بہنوں، جس طرح کے بات تواڈے علم دے اندر ہے کہ ربیع الاول دا مہینہ جاری و ساری ہے اور اج ربیع الاول دی 10 تاریخ ہے اور ساڈے معاشرے دے اندر اے بات بڑی مشہور کر دیتی گئی ہے، اے بات بڑی معروف کر دیتی گئی ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت با سعادت 12 ربیع الاول ہوئی ہے۔ اے بات معاشرے اور ماحول دے اندر عام کر دیتی گئی ہے، جبکہ اللہ پاک دے قرآن نو پڑھیے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے فرمان نو پڑھیے تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی پیدائش دے دن دا تے تذکرہ ملدا ہے، لیکن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کس تاریخ نو پیدا ہوئے نے اس دا تعین تانو شریعت اندروں نہیں ملے گا۔ یہی وجہ ہے کہ جدو بھی کسی نے پوچھا جاتا ہے بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی پیدائش دا دن کی ہے، تے بندہ اکھاں میٹ کے دسدا ہے بھی سوار والے دن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت با سعادت ہوئی ہے۔ جدو پوچھا جاتا ہے بھی مہینہ کیڑا سی، سارے آندے نے بھی ربیع الاول دا مہینہ ہے، لیکن جدو تاریخ تے بات آندی ہے نا بھی تاریخ کیڑی ہے جدو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت با سعادت ہوئی ہے، اس تاریخ پیدائش دے اوپر آ کے پھر مورخین دا، اہل علم دا، سیرت نگاراں دا بہت زیادہ اختلاف ہو جاتا ہے، تھوڑا بہتا نہیں بہت زیادہ اختلاف ہو جاتا ہے اس بات کے اوپر کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت با سعادت دی تاریخ کیڑی ہے۔ اور اگر تاریخ نو پڑھیا جائے تو مورخین نے کئی ایک اقوال نقل فرمائے نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت دی تاریخ دے بارے۔ ایک مورخ نے لکھا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت ہوئی ہے 2 ربیع الاول نو، ایک مورخ نے لکھا ہے 8 ربیع الاول، اکثر مورخین نے لکھا ہے 9 ربیع الاول، اور کئی مورخین لکھتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت ہوئی ہے 12 ربیع الاول نو، اور ایک مورخ لکھتا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت ہوئی ہے رمضان دے مہینے دے اندر۔ اور پیر عبد القادر رحمت اللہ علیہ المعروف 11ویں والے پیر جنہاں دے نام دی لوگ چن دی 11 تاریخ نو 11ویں دیندے نے، پیر عبد القادر رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت با سعادت 10 محرم نو ہوئی ہے۔ اس سارے اقوال نے مورخین دے سیرت نگاراں دے اس دے اندر اختلاف بھی پایا جاندا ہے، اور اے اختلاف ہونا اس بات دی دلیل ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے اور آپ دے صحاب دے دور دے اندر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا جنم دن نہیں منایا گیا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی تاریخ پیدائش دے اندر اختلاف ہونا اس بات دی دلیل اور ثبوت ہے کہ دین اسلام دے اندر کسے بھی نبی دی ولادت نہیں منائی گئی، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ولادت نہیں منائی، اصحاب رسول نے نہیں منائی، اور اس واسطے نہیں منائی کہ شریعت دے اندر، دین اسلام دے اندر کسے بھی ہستی دی تاریخ پیدائش منانا، او دا جنم دن منانا اے ثابت نہیں ہے، صحیح اور درست نہیں ہے۔ یہی وجہ کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی تاریخ ولادت دے اوپر بہت بڑا مورخین دے اختلاف ہو گیا ہے۔ تو لہذا
ये रबीउल अव्वल का महीना जो ही आता है तो तुसा बाप बिलखसूस अपने मुल्क का एक माहौल देखते हो कि लोग अपने घर के अंदर रोशनियाँ करते ने, झंडे झंडियाँ लगाते ने, गलियां बाजार सजा देंगे ने, और बकायदा जुलूस का अहतमाम किया जाता है। और फिर 12 रबीउल अव्वल वाले दिन पिंडा के अंदर, शहरों के अंदर, गलियां महल्लों के अंदर शोर शराबा, रौला ते नारेबाजी, और नौजवानों का और उलमा इकराम का मिल के जुलूस निकालना एक साढ़े मुल्क का माहौल बन गया है। और समझ आ जाता है या बात ये लोगों के जहन अंदर डाल दी गई है भाई ये काम करना बहुत बड़ा उच्चा और सुचा अमल है और यदी बड़ी अजमत और फजीलत है। यो वजह है कि जेड़े लोग रोटी तो घरों तंग ने वह भी रबीउल अव्वल के महीने के अंदर झंडियाँ भी ला लेंगे ने, चिरागाह भी कर लेंगे ने, गलियां बाजार भी सजा लेंगे ने, अपनी 1000-1200-1500 की दिहाड़ी तोड़ के ते गलियां महल्लों के अंदर शोर ते शराबा करते ने। इन लोगों के कोल एक सवाल है कि नबी पाक अली सलातो सलाम की जिंदगी के अंदर नबी पाक अली सलातो सलाम ने अपना इस तरह का कोई जन्मदिन मनाया है, असहाबे रसूल ने मनाया है, तो फिर तो बात सही है। अगर नबी अली सलातो सलाम ने अपना जन्मदिन नहीं मनाया और आप दे नाल मुहब्बत और अकीदत रखने वाले असहाबे रसूल ने नबी पाक अली सलातो सलाम का जन्मदिन नहीं मनाया तो फिर जेड़े आज दे लोग मनाते ने इन्हों समझ लेना चाहिए भी असी नबी अली सलातो सलाम और असहाबे रसूल के तरीक़ेकार तो हट चुके हैं। और जेड़ा काम असी शुरू कर दिता है ना कि गलियां महल्लों अंदर शोर शराबा ते झंडियां ते जनाब लाइटा और फिर 12 रबीउल अव्वल नूं शोर शराबा करना, नारेबाजी करना, इसलिए शैतान ने मत मार दी है। शैतान ने बहुत बड़ा दा खेडिया मुसलमानों के नाल। 10 मुहर्रम आती है तो नवासा रसूल की शहादत का दिन है, उदो लोगों नूं पिटना ते रोना सिखा दिता है। तो जे 12 रबीउल अव्वल आँदी नबी पाक अली सलाम की वफात का दिन है, ये उपर लोगों को जश्न मनाना सिखा दिता है। ये शैतानी दा अंदर लोग आ गए ने। यही वजह है कि 12 रबीउल अव्वल लोगों के जनाब घर के अंदर रोशनियाँ भी कीतियां जांदियां ने, झंडियां भी लगाई जांदियां ने और जश्न भी मनाए जाते हैं, लेकिन जो ही 10 मुहर्रम आँदी है लोगों के घर अंदर सफ़े मातम मिस जाता है। असल ये शैतान की चाल अंदर लोग आ गए ने। इस वास्ते आज दे खुतबा जुमातुल मुबारक के अंदर नबी पाक अली सलातो सलाम की विलादत बा सआदत का तज़करा करना जरूरी है ताकि यह 12 रबीउल अव्वल आने वाला है तो साढ़े मुसलमान भरा जेड़े खराफात अंदर रस्म और रवाज अंदर इन्ने अगे निकल चुके ने कि कुरान की भी मुखालफत करते ने, नबी पाक अली सलाम की फरमान की भी मुखालफत करते ने और समझते ये ने कि शायद असी बहुत बड़ी नेकी कर लीए। उन्होंने लोगों के वास्ते सबक दरस और पैगाम देना चाहते हाँ भी कायनात के लोगों, अगर तुहानू दुनिया और आखरत की कामयाबी और कामरानी की जरूरत है तो फिर अपने को रस्मों रिवाज बना के खराफात और बिदआत नो दीन का हिस्सा बना के लोगों के सामने पेश ना करो और ऐसा कोई अमल और किरदार पेश ना करो जिहड़ा कुरान और सुन्नत के खिलाफ होए और कल क्यामत वाले दिन साढ़े वास्ते ये अमल वबाल बन जाए और दुनिया अंदर भी जिल्लत और रसवाई का जा साढ़े वास्ते सबब बन जाए और कल क्यामत वाले दिन नाकामी और नामुरादी दी ये साढ़े वास्ते वजह और जरिया और सबब बन जाए। इस वास्ते अल्लाह पाक का कुरान पढ़ो, नबी पाक अली सलातो सलाम का फरमान पढ़ो, आप दी विलादत बा सआदत का तज़करा भी मिलेगा और विलादत बा सआदत के ऊपर जो आमीना दे लाल सारी कायनात के सरदार पैगंबर जनाबे मुहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम ने अपना अमल पेश किया है जो असहाबे रसूल का अमल है। हदीसे मुबारक अंदर उसका भी तज़करा है ते जेड़े जेड़े बंदे नू नबी अली सलातो सलाम दे नाल मुहब्बत है, अकीदत है और सुनते रसूल अपनाना चाहता है वो कुरान नू पढ़े, नबी अली सलातो सलाम दे फरमान नू पढ़े, इन पूरी पूरी रहनुमाई मिलेगी। और आओ जरा विलादत बाद सआदत का तज़करा, आमीना दे लाल दी पैदाइश का तज़करा अल्लाह पाक दे कुरान ने किया है और किस अंदाज अंदर आमीना दे लाल दी पैदाइश हुई है, किन हालात अंदर हुई है और आमीना दे लाल सारी कायनात दे सरदार पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम की शान और मकाम अजमत लेके आए ने, उसका तज़करा सुनो। अल्लाह पाक दा कुरान अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमांदे ने, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फीहिम रसूलन मिन अन्फुसिहिम यतलो अलैहिम आयातिहि व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा व इन कानू मिन कबल लफी जलाल मुबीन। अल्लाह पाक ने आमीना दिलाल सारी कहना दे सरदार पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम दी विलादत बा सआदत दा तज़करा फरमाया। अल्लाह पाक फरमांदे ने लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन, फरमाया अलबत्ता तहकीक अल्लाह पाक ने अहले ईमान दे ऊपर बहुत बड़ा एहसान फरमा दिता है, बहुत बड़ा करम ते फजल फरमा दिता है। अल्लाह सोनिया किस फजल दा तज़करा कर रहे हो, किस एहसान और इनाम दा जिक्र फरमा रहे हो। अल्लाह पाक फरमांदे ने इज़ बअस फीहिम रसूलन मिन अन्फुसिहिम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया मेरा अहले ईमान दे ऊपर एहसान ए आना, मैं इंसाना दे अंदरों ही एक इंसानों इंसाना दे वल नबी ते रसूल बना के मबूस फरमा दिता है। बंदियां दे विचों एक बंदे नो अपना पैगंबर बना के मबूस फरमा दिता है। हजरात तवज्जो करना, गौर करना, अल्लाह पाक ने नबी मबूस फरमाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने पैगंबर दा तज़करा फरमाया, उस नबी दी आमद दा जिक्र फरमाया और आमद दे नाल नाल ओ पैगंबर जो मिशन लेके आए ने, जो मकसद लेके आए ने, अल्लाह पाक ने उसका भी तज़करा फरमाया। या तलो अलैहिम आयातिहि व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, अल्लाह पाक फरमांदे ने मैं आमीना दे लाल सारी कायनात सरदार पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम नो मबूस ही इस वास्ते फरमाया है, या तलो अलैहिम आयाती ही, ताकि ये लोगानो ए कुरान पाक दियाँ आयतां पढ़ पढ़ के सुनान, लोगानो कुरान सुना के इन्हों राह रास्त पर रह के आन। अल्लाह पाक फरमाते ने वायु अल्लिमुहुमुल किताबा वल हिक्मा, अल्लाह पाक ने फरमाया पैगंबर दी आमद दा मिशन ते मकसद ए आ नबी पाक अलैहि सलातो सलाम आके लोगों का तज़किया नफस करन, वायु ज़कीहिम इन्हों गुनावा तो बचा लैन, गुनावा तो दूर लेके चले जान, वायु अल्लिमुहुमुल किताबा वल हिक्मा। अल्लाह पाक फरमांदे ने मैं आमीना दे लाल नूं मबूस ही इस वास्ते फरमाया है, ये लोगों नूं कुरान भी पढ़ के सुनान, अपने फरमान भी जनाब बयान फरमान, ताकि लोगों की इसलाह हो सके। लोग फरमा माने मुस्तफा और अल्लाह पाक दे कुरान दे ऊपर अमल पैरा होके अपने तज़किया नफज कर लैन, अपने आप नूं गुनाहों तो बचा लैन, अल्लाह पाक दी इतात और फरमा बरदारी अंदर आ जान। हज़रात फिर एहो ही बजाए आमीना दे लाल ने दिन रात लोगों नूं कुरान सुनाया, नबी पाक अली सलातो सलाम ने अपनियां नमाजां दे अंदर लोगों नूं कुरान पाक सुनाया, नबी पाक अली सलातो
सलातो सलाम ने खुतबा जुमातुल मुबारका दे अंदर अल्लाह पाक दा कुरान भी सुनाया है, अपने फरामीन दा भी तज़करा फरमाया है। नबी पाक अली सलातो सलाम ने खुशी गमी दे मौके दे ऊपर लोगों की सलाह फरमाई है ना, ताकि लोग गुनाहों को बच जान, अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दे ताबेदार ते फरमा बरदार बन के अपनी दुनिया ते आखरत नूं बेहतर बना लैन। और अल्लाह पाक ने नबी पाक अली सलातो सलाम दी जो पैदाइश होई है ना, विलादत बा सआदत होई है, उस दौर का भी तज़करा फरमाया, उस तो पहले जनाब वक्त का भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र फरमाया ते तज़करा किए। अल्लाह पाक फरमांदे ने नबी पाक अली सलातो सलाम दी आमद तो पहले लोगों के हालात की सन, व इन कानू मिन कबल लफी जलाल मुबीन। अल्लाह पाक फरमांदे ने आमिना दिलाल दी आमद तो पहले, नबी पाक दी वजना पैदाइश तो पहले, विलादत बा सआदत तो पहले लोग गुमराही दे अंदर जिंदगी बसर करते पै सी, लोग सिराते मुस्तकीम तो हटे हुए सी, लोग गुनाहों दी दलदल अंदर फंसे हुए सी, जनाब शिरक ते कुफर दे उपर लोग अपनी जिंदगी बसर पै करते सी, दुनिया के जनाब बनाए रस्म और रवाज दे उपर अपनी जिंदगी पै गुजारते सी ना। अल्लाह पाक फरमांदे ने आमीना दे लाल दी आमद तो पहले लोग गुमराही दे अंदर सन, लोग जहालत दी जिंदगी पै गुजारते सन। किस तरह दिया जहालत लोगों के अंदर पाइया जांदियां सी ना, हजरात खानदान दी बुनियाद ते लड़ाई झगड़े साल हा साल चलते रहते। इस तरह दिया जहालत मजीद अगे सुनो ना, आमीना दे लाल दी आमद तो पहले लोगों के अंदर कैसिया जहालत पाइया जांदियां सी, लोग जनाब जुआबाजी आम खेलते, शराब नोशियां कीतियां जांदियां, शर्तां लगाईयां जांदियां। आमीना दे लाल दी आमद तो पहले लोग जनाब अपने घरां दे अंदर बेहयाई दे जनाब इशारे लटका देंदे सी ना, बेहयाई दे निशान लटका देंदे सी, जनाब इस घर अंदर जेड़ा मर्जी आवे जो मर्जी करके चला जावे पुछण वाला कोई नहीं। इत्थों तक जहालत पहुँच चुकी सी ना कि एक आदमी एक खावंद अपनी बीवी दे उपर किसी दूसरे बंदे नूं पेश करदा, फिर इंदे विचों बच्चा लैंदे और समझिया ये जांदा सी ये जड़ा बच्चा है ये बड़ा बहादुर ते पहलवान पैदा होएगा, ये बड़ा जंगजू पैदा होएगा। होर जहालत सुनिया जे ना, लोग जनाब बेटियां जमदियां दे गले दबा के मार देंदे सी ना। अल्लाह अकबर कबीरा, अगर घरां दे अंदर बेटी पैदा हो जांदी लोगों के मुँह ते बारह बज जाते, इन्हां दे घरां दे अंदर सफे मातम बिछ जांदा, दिल तंग हो जांदे। जिस घर दे अंदर बच्ची पैदा होंदी सी ना उहनूं समझिया जांदा सी ये मनहूस दा घर है, बच्ची नूं मनहूस समझिया जांदा, औरत नूं जलील कीता जांदा, औरत नूं नहूसत दी अलामत समझिया जांदा, औरत नूं पैर दी जुत्ती समझिया जांदा। हज़रात ज़रा तवज्जो करिया जे, जहालत कैसी सी जेड़ा जमदियां बच्चियां नूं मार देंदा सी, समझिया जांदा सी इहदे वर्गा इज्जतमंद ते गैरतमंद इंसान ही कोई नहीं। मजीद जहालत सुनो ना, आमीना दे लाल दी आमद तो पहले हालात किस तरह दे सी ना, बैतुल्ला दे अंदर अल्लाह पाक दी इबादत दी बजाए इन्हां मुशरकीन मक्का ने इन्हां काफरां बेईमाना ने 360 बुत बना के रखे सी ना, अल्लाह पाक दे घर दे अंदर अल्लाह दी इबादत करन दी बजाए इन्हां बुतां दी इबादत करदे। लै इस बात दा मैं तज़करा करके ये बात तुहानूं समझाणा चाहना वा, मुशरकीन मक्का ने बैतुल्ला दे अंदर 360 बुत क्यों रखे सी? कैनात दे लोगों ऐ चन्न दे इतवार दे नाल कमरी महीनियां नूं देखिया जाए ते इन्हां दी तादाद 12 महीनियां दी तादाद बनदी है 357 या 58 दिन, ते मुशरकीन मक्का ने 360
बुत इस वास्ते बनाए सीना हर नवे रोज हर नवे पिला दी हर नवे बुत की इबादत कर दे जनाब जो ही महीना होंदा ती बुत गुजर जाते इकतवा आ जाता दो महीने गुजरते इकाठवा बुत आ जाता इस तरह हर दिन हर बुत की वखरे बुत की जनाब पूजा करते सीना इधरों साल पूरा हो जाता सी इधरों उन्होंने बुतों की तादाद पूरी हो जाती सी अगला साल शुरू होता फिर दोबारा एक तो शुरू कर लेंगे इस वास्ते मुशरकी ने मक्का ने बैतुल्ला के अंदर 360 बुत रखे सीना हर पासे जुलम ही जुलम अंधेर ही अंधेर सीना ऐसे आलम के अंदर अल्लाह पाक ने जमीन वालों के उपर करम और फजल और रहमत की नज़र फरमाई है अल्लाह पाक ने बिगड़े हुए हालात को संवार वास्ते आमीना दे लाल सारी कैनात सरदार पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने मबूज फरमाया किस अंदाज दे नाल फरमाया लकद मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलो अलैहिम आयातिहि व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफी ज़लाल मुबीन लोकी पूजदे पए सन कबरानूं कोई हजरानूं कोई शजरानूं लोकी पूजदे पए सन कबरानूं कोई हजरानू कोई शजरानू इना दर दर दे पुजारियां सोना एक दर ते झुकान आया कायनात दा सोना इमाम आया कायनात दा सोना इमाम आया ओ बच्चियां रोंदियां ते कुरलांदियां कबरा विच पूरिया जांदा सी इना बेकस ते लाचारा लई सोना रहमत दा समान आया अल्लाह पाक ने बिगड़े हुए हालात नू संवारन वास्ते आमीना दे लाल महबूस फरमा दिता है हजरात आओ जरा तवज्जो करना गौर करना विलादत बा सआदत दा तज़किरा सुनिया जे अक्सर मुअर्रखीन दे नज़दीक जदों नबी अलैहि सलातो सलाम दी पैदाइश होई है ना ते तारीख 9 रबीउल अव्वल दी है हजरात तारीख 9 रबीउल अव्वल है ना महीना रबीउल अव्वल दा है तारीख 9 है दिन सोमवार दा है 22 अप्रैल 571 ईस्वी है ना ते जेठ महीने दी पहली तारीख है सोमवार दा दिन सुबह दे 4:20 होए सी जदों अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम नो उम्मत दी रहनुमाई वास्ते मबूस फरमाया जदों आमीना दे लाल ने पहली साय जमीन ते लई है जदों पहली अख खोली है ना दिन सोमवार दा है महीना रबीउल अव्वल दा है ते तारीख दे बारे इख्तलाफ है अक्सर मुर्रखीन दे नज़दीक 9 रबीउल अव्वल है ना और जनाब सुबह दे 4:20 दा टाइम है जदों आमीना दे लाल ने अपनी पहली सांस लई ना हजरात आमीना दे लाल जो कायनात अंदर आए ने ना नबी अली सलातो सलाम दी विलादत बस आदत होई है आप दी पैदाइश होई है ना ते आप शाना की लेके आए ने मकाम की लेके आए ने हजरत तवज्जो करना गौर करना मैं दसना चाहना नबी पाक अली सलाम केड़ी अजमत लेके आए ने केड़िया शाना दे नाल आए ने आमीना दे लाल तो पहले जिन्ने भी अल्लाह पाक ने नबी तेरे
रसूल मबूस फरमाए ने, कोई किसे इलाके दा नबी बन के आया, कोई किसे कबीले दा नबी बन के आया, कोई किसे खानदान दे वाल नबी बन के आया, कोई किसे शहर दा नबी बन के आया, कोई किसे मुल्क दा नबी बन के आया है। लेकिन आमीना दे लाल सारी कहना ते सरदार पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी जदों वारी आई है ना, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ऐ मेरे महबूब पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया। अल्लाह पाक फरमांदे ने ऐ मेरे महबूब पैगंबर इस कायनात दे लोगों नू दस दियो, कायनात अंदर जिंदगी बसर करने वाले लोगों नू साडा पैगाम पहुँचा दियो। अल्लाह सोनिया की पैगाम है, फरमाया इन्हां नू दस दियो या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया, मैं तुहाडे सारिआं दे वल अल्लाह दा रसूल बन के आया वा, मैं तुहाडे सारिआं दे वल अल्लाह दा पैगंबर बन के आया जे, अल्लाह दा नबी बन के आया। ये ते अल्लाह पाक ने आमीना दे लाल दी ज़बाने अकदस तो जुमला खवाया। कुरान पाक दा दूसरा मकाम अल्लाह पाक फरमांदे ने वमा अरसलनाका इल्ला काफतलिन्नास। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमांदे ने ऐ मेरे महबूब पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, फरमाया असी तुहानू सारे इंसानां दे वास्ते नबी बना के मबूस फरमाया है, नबी बना के भेजे आए ना। ते अहले दिल ने इन आयात बयानात दा तर्जमा कीता है, ओ कोई कौमी कोई मुल्की प्यारे नबी छोटे छोटे हलके वल सारे नबी, कई कौमी कई मुल्की प्यारे नबी छोटे छोटे हलके वल सारे नबी, मशरिक तो लैके मगरिब तक हदां पहुंचियां ओदी जागीर दियां। ओ आ अहले हदीसां तो सुन प्यारे जे गल्ला सुननी आई मदनी पीर दिया, और किसे होर नू होर दी चाहो सी सानू चाय उस बदर मुनीर दिए, किसे होर नू होर दी चाहो सी सानू चाय उस बदर मुनीर दिए, जिदी उम्र दिया कसमां रब खावे जिदी उंगली चन नू चीर दिए। फरमाया वमा अरसलना का इल्ला का फतलिन्नास। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने महबूब नो की शाना दे के मबूस फरमाया है। ऐ कुरान पाक दा दूसरा मकाम ते दूसरी अजमत सुनो ना, अल्लाह पाक फरमांदे ने वमा अरसलना का इल्ला रहमतल आलमीन। अल्लाह पाक फरमांदे ने ऐ मेरे महबूब पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, फरमाया असी तुहानू सारे जहाना दे वास्ते रहमत बना के भेजे आए, तुसी जिन्ना दे वास्ते भी रहमत बन के आए हो, हिवाना दे वास्ते भी रहमत बन के आए हो, इंसाना दे वास्ते भी रहमत बन के आए हो, जमीन वालिया वास्ते आसमान वालिया दे वास्ते तुसी रहमत बना के भेजे गए हो। अल्लाह पाक ने आमीना दे लाल नो मुजस्मा रहमत बना के मबूस फरमाया है। ते अहले दिल की आंदा है अल्लाह अकबर कबीरा, वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला
मुरादे गरीबों की बरलाने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, खुशी अपनी गैरों के गम में भुला दी, दिया जिसने दर्द उसे भी दुआ दी, व अरसलना का इल्ला रहमतल आलमीन। अल्लाह पाक ने नबी पाक अली सलातो सलाम नू जो अजमत और मकाम और शान दे के मबूस फरमाया है, अगर उसका तज़किरा शुरू कर दें तो मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो सकती है, बयान कर दें कर दें तुहाडी ज़िंदगी ख़त्म हो सकती है, नबी अली सलातो सलाम की अजमत शान और मकाम नू सुनदिया सुनदिया, लेकिन ना मैं बयान करन दा हक अदा कर सकना, ना तुसी सुनन दा हक अदा कर सकते हो, क्योंकि एक मंतकी बात नुक्ते की बात मैं तुहानू दसन लगे हाँ कि जिस नाम के उपर नुकता नहीं ना आता, जिस नाम के उपर नुकता नहीं आता, उस नाम की तुसी जिनी भी तारीफ बयान कर लो तुसी उसका हक अदा नहीं कर सकते। ये हुण आप सोच लिया जी भी किहड़े किहड़े नाम के उपर नुकता नहीं आता, तो वो शान मकाम अजमत रिफत और बुलंदी शुकुरान सुनत जो बयान की है, ये तो इंशाल्लाह आप समझ आ जाएगी कि जिस नाम के उपर नुकता नहीं आएगा असी उसकी अजमत और शान बयान करन दा सुनन सुनान दा हक अदा नहीं कर सकते। टाइम की किल्लत के पेशे नज़र मैं इसी बात को ख़त्म करना कि नबी अली सलातो सलाम नू अल्लाह पाक ने मुजस्मे रहमत बना के भेजे आए, सारी इंसानियत का नबी रसूल बना के भेजे आए, और नबी अली सलातो सलाम की आमन का मिशन की है, यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा। अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैं नबी अली सलाम नू भेजा ही इस वास्ते आ कि नबी पाक अली सलातो सलाम आके लोगों नू ऐ रस्म रिवाज खराफात बिदआत और जड़ियाँ ए बुराइयाँ पाई जांदियां ने इन्हां दे खात्मे दरुन इन्हां दे खात्मे वास्ते मबूस फरमाया, इन्हां तो बचाने वास्ते लोगों नू मबूस फरमाया है। जो तो लोग बिदात रसूमात कोलों बचणगे नबी अली सलातो सलाम और अल्लाह पाक दे कुरान दे ताबे हो जाएंगे हज़रात, फिर इंसान की दुनिया भी बेहतर बन जाएगी, आखिरत भी समझ जाएगी। अल्लाह मालिक अगर दुआ कि अल्लाह पाक सानू कुरान और सुन्नत के मुताबिक अमल करन दी तौफीक अता फरमाए, जो कुछ बयान किया सुनया सुनाया अल्लाह रब्बुल आलमीन सानू इस उपर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। वमा तौफीक ही।